ये वेरी क्लोज कॉल और ये निकल गए। हाय गाइस, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल जो कि है फास्ट पेजेस स्टोरीज बाय हरीश। आई होप कि आपको वीडियो क्लियर दिख रहा हो और साउंड क्लियर आ रहा हो, क्योंकि ये हमारा फर्स्ट मोटो ब्लॉग है जिसमें हम प्रॉपर आपको मोटो ब्लॉगिंग दिखाएंगे। और थोड़ा यार नर्वस हूँ क्योंकि आज तक कभी मोटो ब्लॉग किया नहीं। काफ़ी टाइम से इच्छा थी यार स्टार्ट करने की कि स्टार्ट करें, मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट करें, लेकिन कभी कर ही नहीं पाया यार, क्योंकि जो सेटअप हमारे पास कहते हैं ना वो स्टार्टिंग में इतना अच्छा सेटअप नहीं मिल पाता, इसलिए स्टार्टिंग जो करनी चाहिए वो छोटे से करनी चाहिए। तो गाइस मैं छोटे से स्टार्ट कर रहा हूँ। अगर आप मुंबई के निखिल की वीडियोस देखते हो तो उन्होंने भी एयरपोर्ट विज़िट किया था कि ये देखने के लिए सिर्फ कि एयरपोर्ट अभी कैसा दिख रहा है, ताकि एक फील ले लें एयरपोर्ट का। तो हम भी पहले आपको एयरपोर्ट दिखाएंगे जयपुर का, ठीक है? तो जयपुर देखने के लिए तैयार? तो 3, 2, 1 गो। Feel a type of way, well that's fantastic. Nothing to something and now it's drastic. Don't tell your friends we're so done. It never ends. You having fun. और टेप वगैरह लाया क्योंकि प्रॉपर तो है नहीं, GoPro है नहीं है, मोबाइल से शूट हो रहा है पूरा अल्ट्रा वाइड पे। 123 डिग्री अल्ट्रा वाइड है ये जो आप देख रहे हो पूरा। मेरे सैमसंग गैलेक्सी A30 का M30 का कैमरा है ये। तो सीधे आपको लेके चलते हैं पत्रिका गेट। तो स्पीड भाई हूँ मैं, इतनी तेज चलाता नहीं गाड़ी, नॉर्मल स्पीड रखते हैं अपन गाड़ी की। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना गाइस। बहुत मेहनत की इस वीडियो के लिए, बहुत नर्वसनेस से फाइट किया मैंने इस वीडियो के लिए, क्योंकि एक अजीब सा डर रहता है यार कोई भी नई चीज़ स्टार्ट करने में। तो सिर्फ आप भी जानते हैं इंस्पिरेशन मेरी कौन है मोटो ब्लॉगिंग के लिए, जो कि है मुंबई का निखिल। आज से पहले मैंने मोटो ब्लॉगिंग नहीं की, मैंने सिर्फ ट्रैवल ब्लॉगिंग की है। तो मोटो ब्लॉगिंग का मेरा ये फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगे और मैं आपको कुछ अच्छा कंटेंट दिखा पाऊँ। अरे भाई रेड लाइट यार, रेड लाइट यही है प्रॉब्लम इंडिया में कि सालों को रेड लाइट को तो फॉलो करना ही नहीं है। भाई अब देखो मैं ग्रीन में था, अब ग्रीन में मैंने सोचा कोई नहीं भाई सामने सारे तो रुक गए। जनरली एक्सीडेंट ऐसे ही होते हैं कि रेड लाइट में लोग भागते हैं और ग्रीन लाइट वालों की ऐसी की 3 तैसी हो जाती है। टाइम हुआ है 1:25, घर पहुंचना है 2:15 बजे तक। धूप बहुत है, तापमान 40 से ऊपर है, पसीने बहुत तेज आ रहे हैं और ये रेड लाइट हो चुकी है यहाँ पर। तो रेड लाइट को भी हमें अच्छी तरह से फॉलो करना चाहिए। एक और नमूना आपके सामने, ट्रिपल सीट रेड लाइट तोड़ते हुए बिना हेलमेट के, क्या बात। अपार्टमेंट बता दूं आपको, अपार्टमेंट आजकल बहुत बन रहे हैं जयपुर में। कुछ दिल्ली मुंबई वाला लुकअप ले रहा है जयपुर। ये जो अपार्टमेंट देख रहे हो सारे अभी बने हैं, एक पिछले 2 या 3 साल के अंदर। ऐसे ये जो एरिया है पूरा मानसरोवर वाला एरिया है, मैं उसको क्रॉस कर रहा हूँ क्योंकि एयरपोर्ट जाने के लिए हमें ये एरिया क्रॉस करना पड़ता है। और अगर आप देख रहे हो फ्लैट जो है सारे ये अभी बने हैं 2 या 3 साल के अंदर। मतलब पहले इतना डेवलप नहीं था जयपुर, इतना अब हो रहा है। एक मेट्रो सिटी तो है, लेकिन सही मायने में मेट्रो सिटी अब बन रहा है जयपुर भाई। बाबूजी जरा दिए चलो, अरे नहीं यार कॉर्पोरेट आ जाएगा। आप जयपुर में रहते हो या कभी जयपुर आए हो तो यू माइट बी नोइंग दिस प्लेस। ये फन किंगडम है। फन किंगडम मतलब फन का किंगडम जहाँ मजे होते हैं। मतलब कहने का मतलब भाई ये कहना चाह रहा है कि ये एक वाटर पार्क था पहले, जो कि एक मर्डर केस में बंद हो चुका है। तो ये सामने है फन किंगडम, तो आपने देख लिया अच्छे से। बहुत फेमस था जयपुर में, मतलब सबसे इमेजी का नाम सुना है हमने तो जयपुर का इमेजी का था ये, लेकिन भाई ये भी बंद हो गया। अब क्या कर सकते हैं, क्या ही कर सकते हैं उस केस में। तो और कैसी रोड्स हैं यहाँ की, कैसा वेदर तो आप पूछो मत यार। बहुत इतना गर्म वेदर हो रहा है ना आज तो, मतलब निकलने की इच्छा नहीं थी और छुट्टी थी तो निकल गए ये सोच के कि यार आपके लिए भी कुछ एक अच्छा सा व्लॉगिंग सेटअप। ये वेरी क्लोज कॉल और ये निकल गए। तो आपके लिए एक अच्छा सा सेटअप, मतलब नया मोटो व्लॉगिंग सेटअप तैयार कर लिया था। सुबह से ही कर रहा था वैसे मैं, तो मैंने सोचा यार अब व्लॉगिंग सेटअप तैयार हो ही गया है तो क्यों ना चलिए शुरू करते हैं। है यहाँ का, ओहो ये दिख गया गाइस। तो ये जो है ये आपको दिख रहा होगा, ये पत्रिका गेट है यहाँ का भाई। बहुत फेमस गेट है ये। यहाँ प्री वेडिंग पोस्ट वेडिंग शूट करने खूब सारे लोग आते हैं और खूब सारे यहाँ शोज़ भी शूट होते हैं, नॉर्मल शोज़। अगर आप देख रहे हो
जो रियलिटी शोज़ हो गए या फिर कुछ भी कह लो यार, मतलब शूटिंग वगैरह होती रहती है यहाँ पे। तो ये जो भी देखा आपने ये था पत्थर का गेट। सो हवाई अड्डा इधर, ट्रंक रोड सीधा हमें जाना हवाई अड्डे की तरफ। तो हम लेंगे यहाँ से स्लाइट लेफ्ट टूवर्ड्स जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और बहुत अच्छी लगती है क्योंकि इस रोड से एक मॉडर्न थिंकिंग आती है, मतलब देख के लगता नहीं है कि हम पिंक सिटी के अंदर, लगता है कि दिल्ली मुंबई के अंदर है। आप देख रहे हो कितना लंबा ये चौड़ा रोड है ये। और सामने अगर आपको इंडियन ट्राइकलर फ्लैग दिख रहा है क्या, दिख गया ना, बस ये है भाई, ये एयरपोर्ट, ये जयपुर का एयरपोर्ट। मुझे पूरी तरह से ना अभी दुबई याद आ रहा है। जब मैं दुबई गया था ना, जयपुर से दुबई, तब सेम यही सीन देखा था। मतलब यहीं से एंटर हुए थे दुबई के लिए, एयरपोर्ट में एंट्री की थी। और मतलब यार 1 साल पहले मतलब मैं अपनी मेमोरीज में खो गया बिल्कुल यार, सही में क्या बात है यार। मतलब 1 साल पहले यार जब दुबई गए थे हम, ये क्या शानदार लग रहा है यार भाई, मार डाला। तो बस ये है हमारा इंडिया का फ्लैग, जिसको हम अभी सल्यूट करेंगे और जय हिंद बोल के चल देंगे यू टर्न लेके अपने घर की ओर। तो बस ये है हमारा जयपुर का अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो अंदर तो भी जाएंगे नहीं क्योंकि अंदर हमें जाने देंगे नहीं, कोरोना चल रहा है भाई। कहीं जैसा लग रहा है मेरी गाड़ी पंचर हो गई है, और पहले ही मोटो ब्लॉग में गाड़ी पंचर। बताओ क्या चोट हुई है भाई के साथ, देखिए क्या। और गाइस ये देखो, ये हो गई हमारी बाइक पंचर। क्या ही करें इसका, कहाँ मिलेगा पंचर वाला आसपास। तो लगता है ये ब्लॉग अब यहीं अंत करना पड़ेगा इस ब्लॉग का, क्योंकि पंचर वाला आसपास मिलेगा नहीं और हमें करनी पड़ेगी टर्न चेंज। क्या ही कर सकते हैं अब। चलो यहाँ तक ब्लॉग देख ही लिया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हमें मिलता है मोटिवेशन और आपको मिलता है रियल टाइम नोटिफिकेशन। मैं पंचर वाला ढूंढ के फिर घर जाता हूँ थोड़ा सा।